हमें खिलौने चाहिए। आपको खिलौने चाहिए? हाँ। तो आप भगवान से मांग लो खिलौने। ए भगवान हमें खिलौने दे दो। अच्छा चलो आओ चलते हैं। अरे अरे ये क्या है? अरे अरे ये क्या है? ये पता नहीं क्या है। अरे बच्चों चलो देखते हैं इसको खोल के। भगवान ने दिया है खिलौने आपको, देखते हैं ठीक है। इधर आओ। देखो बच्चों ये इनको कुछ मिल दिया भगवान ने। यहाँ रखो इसको, हैक बैठो पहले। चलो निकालो इसको। ये तो स्पाइडरमैन अरे हल्क बच्चों है। ये देखिए इसमें क्या निकला है। इसमें तो स्पाइडरमैन और हल्क और खूब सारे सुपर हीरो हैं। ठीक है चलो इसको खोलते हैं, आराम से खोलो, ओपन करो इसको। निकालो आराम से। चलो देखते हैं निकाल कर बाहर। निकालो। देख। घुमाओ इसको, सीधा करो इसको, पहले घुमाओ ऐसे सीधा मेरे को ऐसे ऐसे। अरे बच्चों, अरे बच्चों ये देखिए कितने सारे सुपर हीरो हैं इसमें। अरे इसमें तो एक हल्क भी है, ठीक है, एक स्पाइडरमैन भी है, एक, अरे कितना तगड़ा वो है सुपरमैन। बच्चों चलो एक एक करके निकालते हैं और देखते हैं इनको, ठीक है। एक एक करके निकालो, आराम से निकालो बेटा ऐसी। देखो बच्चों ये निकला है, कौन है ये? देखते हैं बच्चों इसको। ये देखिए ये सुपरमैन है। ये बाजू भी ऊपर करता है। अरे बच्चों देखिए ये तो बाजू भी ऊपर करता है। ये देखिए आप, ये देखिए पैर भी मोड़ता है ये तो। ये देखिए बैठा के देखते हैं इसको। चलो बैठा के देखो इसको, नीचे को हाथ नीचे कर दो इसको, हाथ नीचे करो। ये देखो बच्चों ठीक है, बैठा दो इसको। और दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है। निकालो निकालो, एक और निकालो इसको, निकालो आराम से निकालो। देखिए बच्चों एक सुपरमैन ये आ गया है। ये देखिए बच्चों चलो इसके हाथ घुमाओ, घुमा के देखना इसके हाथ भी घूमते हैं। ये देखिए बच्चों इसके हाथ भी घूम रहे हैं और देखिए टांग भी घूम रही है। इसको भी बैठा के देखो, यहाँ बैठाओ इसको भी, यहीं खड़ा करो, बैठा के देखो पहले इसको। अरे ये तो कैसे गिर गया रे। इसको खड़ा करो बच्चों। ये देखिए चलो बैठ गया, खड़ा करो इसको भी, अब खड़ा कर दो। देखिए बच्चों अब दूसरा निकालते हैं। खड़ा करो इसको, खड़ा गिर गया हो सुपर हीरो। ये बहुत तगड़ा सुपर हीरो, इसके आगे अच्छे अच्छे नहीं टिकते हैं। ये घुसे में एक में ही भगा देता सबको। ये खड़ा नहीं हो रहा आपसे। ये देखिए बच्चों, ये देखिए सुपर हीरो खड़ा हो गया एक और। चलो इसको भी निकालो। ये क्या है? अरे बच्चों ये सुपर हीरो स्पाइडरमैन है ये। अरे बच्चों ये देखिए स्पाइडरमैन। लो रखो इसको भी, इसकी टांग सीधी करना, टांग सीधी करो इसकी। इसके बाँव ऊपर करो, बाँव करके देखना ऊपर। हाँ बाँव जो ऊपर करो। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये देखिए ये बैठ जाता भी है ये। बैठा के देखा ना। अरे बच्चों ये कितने अच्छे तरीके से बैठ गया इस ऊपर। अरे वो गिर गया, जल्दी खड़ा करो। ये देखिए स्पाइडरमैन कैसे बैठा बच्चों। अब इसको खड़ा कर दो। ये नाराज हो जाएगा बच्चों। ये नाराज हो गया ना तो ये बहुत मारेगा फिर। ये सुपर हीरो है ये। इसको खड़ा करो आराम से। चलो हमने ये खड़ा कर दिया। ये देखो ये भी खड़ा हो गया। अब ये देखिए हल्का आ गया है ये सबसे। देखिए बच्चों ये देखिए, उठाओ ऊपर को दिखाओ इसमें, उठाओ। और ये देखिए बच्चों, ये देखिए हल्क है ये तो, ये गुस्से में है ये तो बच्चों। ये तो हमें गुस्से में लग रहा है हल्क। और ये बच्चों ये देखिए कितने गुस्से में, ठीक है। चलो इसके बाजू घुमा के देखना। ऐसे कर देता है ये देखिए बच्चों, ये देखिए ये घोंटे भी टेक लेता है। ये देखिए ये इसके बाजू पर करते देखते हैं। ये देखिए, ये देखिए कितना तगड़ा हीरो ये तो, सुपर हीरो ये तो, सुपर हीरो। ये देखिए ये भी खड़ा हो गया। अब ये क्या आया, एक सुपरमैन और आया बच्चों। निकालो आराम से निकालो, करो ओपन करो। ये आपको भगवान जी ने दे दिए खिलौने। ये सुपर हीरो भेजे हैं भगवान जी ने आपको खेलने के लिए। बैठा के दिखाना इसको। देखो बच्चों ये देखिए ये हाथ भी खड़े कर लेता ऊपर। ये गर्दन में मोड़ देता है। ये देखिए
बस ज्यादा नहीं, ये नाराज हो जाएगा ना, फिर एक घूसे में आपको मारेगा बहुत। हाँ हाँ तो खड़ा करो इसको, सीधा खड़ा करो। लाओ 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 दिखाओ। ये देखिए बच्चों, ये देखिए एक सुपर हीरो निकला इसमें, और इसका क्या नाम है बच्चों, जल्दी जल्दी बताओ। ये सुपर हीरो है। ठीक है बच्चों, ये देखिए, ये बच्चों ये हल्क, ये सुपरमैन है, स्पाइडरमैन है। ये देखिए लवीसा को और ये प्रिंस को मिले हैं हल्क और सुपरमैन। ठीक है बच्चों, ये देखिए ये 5 सुपर हीरो हैं, आपको भगवान जी ने दे दिए। देखो बच्चों, ये देखिए भगवान जी से इन्होंने मांगे थे सुपर हीरो और हल्क, और देखिए इनको दे दिए भगवान जी ने। आप भी इनसे मांग लेना। और ठीक है, ये देखिए अब लाइन टार्सन की लाइन लगवा दे। लाइन से खड़ा करो इनको। सबसे आगे रहेगा हल्क, उसके पीछे रहेगा स्पाइडरमैन। ठीक है, देखते हैं कौन सबसे इनमें लंबा है बच्चों। अब एक एक चला के दिखाते हैं आपको। बच्चों ये देखिए कितने तगड़ा सुपरमैन है ये तो। अब इसे चलाएंगे हम। चला के देखना इसको, चलेगा क्या ये। हाँ चलो, चिक चिक टक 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 टक। अरे स्पाइडरमैन भी आ गया। ये देखिए बच्चों, अरे गिर गया, स्पाइडरमैन तो गिर गया। ये देखिए ये गर्दन टेढ़ी कर दी आपने। ये चलता है ऐसे टुक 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 टुक, ये नाराज हो जाएगा बच्चों। इनको यहीं खड़ा कर दो, आराम से खड़ा करो। अब इसके बाद गर्दन तो सीधी करो इसकी। यूं बार बार ऐसे हो जाता है गुस्से में ये गुस्सा आ रहा है इसको, हल्क को। देखिए बच्चों, इसको भी हुई खड़ा करो, पीछे लगाओ। ये गुस्सा हो जाएगा ना, आपको मारेगा बहुत। पीछे को सीधा तो कर दो इसको। गुस्से में। अरे इसने तो गुस्सा आ गया इसको बच्चों। इसने तो ये हल्क को भी घेर दिया। ये देखिए बच्चों, अब इसको गुस्सा आएगा ना, ये इसको पटक पटक के मारेगा हल्क सबको। देखिए ये मारता होगा कुछ। देखिए बच्चों, इसने हल्क ने सभी को घेर दिया एक साथ। ये देखिए, ठीक है बच्चों, चलो खड़ा करते हैं इनको, फिर से खड़ा करते हैं इनको। चलो चलो बच्चों, लाइन से खड़ा करो। ये लो बच्चों, एक ये रहा सुपर हीरो। ये देखिए बच्चों, देखिए सुपर हीरो है ये भी। ये देखिए, ठीक है बच्चों, ये देखिए इसमें आए निकले थे सुपर हीरो। ये देखिए बच्चों, ये इतने सारे सुपर हीरो। ठीक है लवीसा, ये आपको दिए खेलने के लिए भगवान जी ने। ठीक है, सुपर हीरो को आप इनमें पैक करो आराम से। चलो लेकर आओ, यहाँ से निकले थे, लाइन से करना पैक। बच्चों हल्क वाला कौन सा है, ऐसे रखो। चलो हल्क का ये है, ये है, इसमें पैक करो हल्क को ऐसी। ये इसमें ही का ये रखो ऐसे। ये देखिए बच्चों, अब इनको हम रखते हैं। ये देखिए बच्चों, ये इसका है। ये देखिए आ गया ये भी इसके अंदर। ये इसी में देखो लगा के। ये देखिए बच्चों, इनको रखते हैं हाँ। ये हाँ, ये ठीक है, ठीक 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 ऐसी है। ये देखिए बच्चों, ये हमने पैक कर दिए हैं। और देखिए, ठीक है बच्चों, ठीक है, आराम से रखो इसके अंदर। ये हम इसको सुपर हीरो पैक करते हैं आराम से। चलो रखो आराम से। देखिए बच्चों, ये हो गए हैं हमारे सुपर हीरो इसमें पैक। ये देखिए बच्चों, ठीक है बच्चों, चलो अब इसमें अंदर पैक करते हैं। ठीक है बच्चों, इनसे आप खेलना रोज। ठीक है, इसमें पैक करते हैं बच्चों। ये देखिए, हल्क की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। ओके ओके बाय।